बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में स्नोरिंग यानी खराटों के बारे में लेके आई हूँ। सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हर वीडियोस की अपडेट आप तक पहुँचती रहें। नाउ लेट्स स्टार्ट अवर वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, खराटे लेने को इंग्लिश में हम स्नोरिंग कहते हैं और ये बहुत ही आम है। ऑलमोस्ट हर घर में कोई ना कोई पर्सन ऐसा ज़रूर होता है जो खराटे लेता है। मे बी आप भी उनमें से कोई एक हो। ये आवाज़ क्यों निकलती है ये मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगी। जब भी कोई स्नोरिंग पर्सन सोता है तो इसकी ज़ुबान पीछे की तरफ मुड़ जाती है और एयरवेज को ब्लॉक कर देती है, जिसकी वजह से वो अपना मुंह खोलता है और ज़ोर ज़ोर से सांस लेने की ट्राई करता है, जिसकी वजह से खराटों की आवाज़ प्रोड्यूस होती है। एक तो इसकी रीज़न ये है। सेकंड ये, खराटों की आवाज़ हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में रुकावट की वजह से भी पैदा हो सकती है। यानी कुछ लोगों में तालू और युवला की ग्रोथ ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से ये लोग जब सांस लेते हैं तो हवा तालू और युवला से टकराकर वाइब्रेट करती है, फड़फड़ाती है, जिसकी वजह से खराटों की आवाज़ प्रोड्यूस होती है। वैसे तो इसके बहुत से इलाज है, लेकिन इसका बेस्ट इलाज यही है कि आप स्ट्रेट ना सोएं, आप करवट लेके सोएं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें। और बाकी अपना रखिए बहुत ज़्यादा ख्याल। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।